हेलो गाइस, रात का 1 बज रहा है और मेरी अम्मी ने मुझे मना किया था कि टैंग या कोल्ड ड्रिंक या नींबू पानी मतलब ठंडा कुछ भी नहीं पियोगी, क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब थी। मैं दवाइयाँ खा रही हूँ, लेकिन मैंने कहा चलो अम्मी की बात मान लेते हैं। हालांकि मेरा बहुत दिल चाह रहा था, लेकिन फिर मैं फ़ोन चला रही थी, रील्स में सिर्फ मेरे पास ड्रिंक्स आ रही थी, जूसेस, कॉफ़ी, शेक्स। मैंने सोचा हम बना लेते हैं हेल्दी वर्जन। मैं इसमें ग्लूकोज भी डाल रही हूँ और मैंने ये टैंक भी डाला है। ये उल्टा दिखा रही हूँ क्योंकि यहाँ से खुला हुआ है, ठीक है। और अभी हम इसको बना रहे हैं मिक्स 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 मिक्स। अच्छा, अभी हम इसमें बर्फ़ भी डालेंगे। गाइस, मैं फ्लैश ऑन करना भूल गई थी। ये देखिए, मैं बर्फ़ लाई हूँ, इसमें हम बर्फ़ भी डाल देंगे। 2 क्यूब्स मैं पहले डाल चुकी हूँ। मेरे बालों को तो रोल करने की ज़रूरत ही नहीं होती, तो खुद ही रोल होते हैं। लेट्स टेस्ट। वो क्या कहते हैं, टेस्ट। यमी। मैं हाइप बहुत कर रही हूँ, टैंक का टेस्ट सबको पता होता है, लेकिन रात को छुप के पीने का मज़ा ही कुछ और है, और ठंड में। यमीएस्ट। और ये वीडियो इफ़ेक्ट में बन रही है, इसलिए मैं जब कप से पी रही थी तो लिप्स कप पे आ रहे थे, ठीक है। बाय बाय। अच्छा, एक चीज़ मैं ये बताना भूल गई, ये सब मैं पागलपन इसलिए कर रही हूँ, ये व्लॉग और ये चीज़ें, ये शूट, क्योंकि मैं इंतहाई बोर हो गई हूँ। मेरी यूनिवर्सिटी ख़त्म हो चुकी है और जब वब मैं सीरियस ही नहीं हो रही गाइस कुछ करने के लिए, इसलिए मैं ये काम कर रही हूँ, क्योंकि मैं इंतहाई बोर हो रही हूँ। मैं घर में अकेली हूँ, अम्मी और बाबा हैं, वो लोग सो रहे हैं। मेरे बाबा को देखिए खांसी हो रही है। मैं बोर हो रही हूँ, मैं क्या करूँ। किसी काम के लिए मासी की ज़रूरत नहीं पड़ती। वैसे है घर में मासी, लेकिन मतलब शिद्दत से मुझे ज़रूरत ना बर्तन, ना सफाई, ना कपड़े। मुझे मासी की अशद ज़रूरत पड़ती है कब, जब इस टैंक को वापस बंद करके अपनी जगह पे रखना होता है, वरना मम्मा मारती हैं। और हाँ, ये जो आइस क्यूब्स हैं इनको फिर रिफ़िल करके रखना होता है, तब मुझे अशद ज़रूरत पड़ती है कि मेरे पास एक मासी हो जो मेरे ये काम करे। सफाई वफाई मैं खुद कर लूँगी। गाइस, मेरी अम्मा मुझे मना करी थी और अभी ये खुद पी रही है, मैं आपको नहीं दिखा